हेलो एवरीवन। जान तो आज पहली बार पुलिस को कंप्लेंट करने से कुछ जो इंस्टेंट जो सॉल्यूशन होता है ना वो मुझे मिला। यहाँ पे जहाँ पे मैं रहता हूँ, ये सेक्टर 73 है। यहाँ पे इतना तेज़ लाउड में हर हर जैसे बगल में ही मैरिज हॉल है, इतना तेज़ से साउंड वो लोग बजाते हैं, इतना तेज़ कि मेरा रूम वाइब्रेट, ये पूरा जो बिल्डिंग है ना पूरा वाइब्रेट करता है। खिड़की दरवाज़ा वाइब्रेट करता है, इतना तेज़ लाउड डीजे बजता है कि। और इस चीज़ से इतना परेशानी होता है ना, जैसे कि तुम ऑफिस से आओ, ऑफिस से आने के बाद थोड़ा चाहता है कि आदमी चिल करें, थोड़ा रेस्ट करें, एकदम परेशान हो जाता है मन। अब खुशी का उनका माहौल है तो एक दिन दो दिन इग्नोर करता है कोई आदमी। अभी शादी का माहौल है, डेली का डेली बज रहा है, एकदम सर दर्द करने लगता है कहाँ जाएं। एक तो ऑलरेडी हम अकेले इस रूम में रह रहे हैं, फैमिली से दूर, कि थोड़ा काम करें, हर चीज़ पे फोकस कर सकें। यहाँ भी सेम सिचुएशन है। अच्छा, भी ऐसा नहीं कि दिन का डे टाइम में, डे टाइम है नाइट टाइम है वो तो अलग चीज़ है, पर ज़रूरत से ज़्यादा अगर तेज़ आवाज़ में आप बता रहे हो तो आप चारों तरफ एक तरह से सभी को परेशान कर रहे हो आप। और गाना भी ऐसा नहीं कि हाँ एक सही साउंड में बजता है तो अच्छा लगता है सुनने में, पर बहुत ज़्यादा तेज़ जब बनता है ना सर दर्द करने लगता है। कितना दिन, आधा घंटा एक घंटा, 7-9 बजे से लेकर 12 बजे 10 बजे तक एकदम ऐसे बजाते रहते हैं तेज साउंड। हम सभी लोग यहाँ पे सुनते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ मुझे ही परेशानी होता है, सभी लोगों को परेशानी होता है यहाँ पे। तो मैं बस ऐसे ही सोच रहा था कि किसी को बिल्डिंग वाले को कहूँगा तो वो आपस में वो किसी को कंप्लेन तो करने जाएंगे नहीं वो। फिर मैंने सोचा कि चलो ठीक है, चैट जीपीटी से पूछते हैं कि इसका कंप्लेन कहाँ से कर सकते हैं, कि नॉइज़ पॉल्यूशन हो रहा है यहाँ पे, इसके रिलेटेड कहाँ पे कंप्लेन कर सकते हैं। तो फिर मुझे वहाँ से सजेशन मिला कि 100 पे आप कॉल करके इन्फॉर्म कर सकते हो, वो इस पे एक्शन लेंगे या सही कर सकते हैं, उनको इन्फॉर्म कर देंगे जाके वो। और मैंने इंस्टेंट 100 पे कॉल किया, उन्हें प्रॉपर लोकेशन बताया और जो प्रॉब्लम मैंने बताया, इंस्टेंट जो मैंने कॉल करके जैसे ही बताया, तो फिर 15-20 मिनट के अंदर ही मुझे नोटिफिकेशन आता है कि आपका जो कंप्लेन है रेज कर दिया गया है। हम पहुंच रहे हैं उस लोकेशन पे, जो लोकेशन आपने बताया है उस लोकेशन पे पहुंच रहे हैं और हम उनसे बात करेंगे। और बस 15-20 मिनट के अंदर ही वो जो तेज़ साउंड बज रहा था, बहुत तेज़ साउंड ना, वो फिर थोड़ा साउंड इतना हो गया कि हाँ, उन्हें उन्हें भी सही इंजॉयमेंट करें, हल्ला नहीं हो रहा था, जो लाउड था वो लाउड नहीं हो रहा था। तो ये जो पुलिस का एक्शन था ना इंस्टेंट, ये सही लगा मुझे। अब ऐसा नहीं कि गाना ही मत बजाओ, पर गाना बजाओ, पर तुम 50 लोग हो, 20 लोग हो, तो उतना ही साउंड बजाओ जो जो में तुम खुद से एंजॉय कर सको। ऐसा मत करो कि चारों तरफ जो जितने भी लोग हैं वो सभी परेशान हो और ये बहुत सारे लोग यहाँ पे, जिसमें मैं हेल्दी हूँ तो उतना फ़र्क नहीं पड़ता है। बहुत सारे लोग हैं जिनको बहुत तरह के अलग अलग बीमारियाँ होती हैं, हार्ट की बीमारी हो, तो बहुत तरह के लोग बीमार हैं, सर दर्द कर रहा है, कोई किस सिचुएशन में है। तुम उस सिचुएशन में तुम बहुत ज़्यादा तेज़ साउंड बजा रहे हो, उन पे क्या गुजरता होगा बताओ जरा। तुम ही उनके जगह रहोगे तो कैसा लगेगा। तो ये सारी चीज़ सोचना चाहिए हमें कि हम जहाँ पर रह रहे हैं आपस में, आस-पास की जो भी सोसाइटी है वो हमसे खुश रहें, दुःख ना हो। वो घर बैठ के हमें गाली ना दे रहा हो कि परेशान करके रखा है, जीवन बर्बाद करके रखा है, ऐसा कुछ। तो बस ये मैं बताना चाहता कि शादी करो, खुश रहो, एन्जॉय करो, परेशान मत करो सोसाइटी को बस। ओके।